जिसकी राहतें थोड़ी हैं और गम ज्यादा हैं, जिसका हंसना थोड़ा है और रोना ज्यादा है, जिसके दर्द ज्यादा हैं और सुख थोड़े हैं, जहां की जिल्लतें ज्यादा और इज्जतें कम, जहां दर्द और गम थे, मुश्किलात और मुसीबतें थीं, आज अल्लाह ने उस जग को मिटा दिया, इसके आशिकों को मिटा दिया, इसके पीछे दौड़ने वालों को हलाक कर दिया, इसको उनको भी बेनिशान कर दिया, इन्हें भी बेनिशान कर दिया। यही वो दुनिया है।